चलो मैं चलता हूँ। ओए रुक, ये अचार कहाँ ले जा रहा है? ये अचार मैं घर ले जा रहा हूँ। यहाँ पर ऐसा कहीं लिखा है कि यहाँ पे सामान फ्री में मिलता है जो उठा के चलते बना? अरे अभी कर देता हूँ यार पेमेंट, ये ले डन हो गई। 1 पैसा प्राप्त हुआ। ओए सुन रुक, तू 1 पैसे में इतना सारा सामान ले जाएगा क्या? अबे तू जानता है क्या मेरे को? अच्छे तरीके से जानता हूँ तुम जैसों को। तू बता दे कितनी पेमेंट करनी है? ध्यान से देख, 500 रूपए भेजना है। 500 प्राप्त हुए। 1000 रख तू। 1000 प्राप्त हुए। ओए मोटी गुड मॉर्निंग, 1 प्लेट नूडल्स लगा दे फटाफट। ये लो आपकी उबली हुई नूडल्स, बना तो आप ही लोग है ना। अरे हाँ हाँ, इसमें भी कोई पूछने की बात है क्या? मैं अपने हाथ की बनी नूडल्स खाता हूँ बस, और वो मुझे बहुत ही मजा आता है उसे खाने में। तो वैसे पिज्जा बर्गर भी रखा करो दुकान में। उठ आज इतनी जल्दी? हाँ वो आज थोड़ा ज्यादा बिजनेस हो गया था इसलिए जल्दी घर जा रहा हूँ। अरे ये इसकी गाड़ी थी क्या? मेरे 500 रूपए।